दोस्तों कराची एक्सप्रेस 15 अप मुल्तान छावनी यानी मुल्तान कैंट स्टेशन पर पहुंच रही है। आज ये ये ट्रेन 1.5 घंटा लेट है। आज ये ट्रेन 1.5 घंटा लेट है और मैं आज जो है पैदल क्रॉसिंग जो है उसके ऊपर खड़ा हूँ, पुल के ऊपर। आज ऊपर से आपके लिए वीडियो के नज़ारे लेके आए हैं। देखें जी, ZCU जो है पावर लीड कर रही है कराची एक्सप्रेस को, और अब इसने मुल्तान के बाद पहुंचना है खानेवाल जंक्शन और फिर जो है लाहौर जाना है इसने सहीवाल से होते हुए। कराची एक्सप्रेस 15 अप अप्रोचिंग मुल्तान छावनी प्लेटफॉर्म। ये देखें जी, प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे आ चुकी है। मिहिर एक्सप्रेस भी ऑलरेडी रुकी हुई है। लें जी, ट्रेन स्टॉप कर चुकी है।